भले दिनों की बात है, भली सी एक शक्ल थी, न ये कि हुस्न ताम हो न देखने में आम सी, न ये कि वो चले तो कहकशां सी रह गुजर लगे, मगर वो साथ हो तो फिर भला भला सफ़र लगे। कोई भी रुत हो उसकी छब फजा का रंग रूप थी, वो गर्मियों की छाँव थी वो सर्दियों की धूप थी। न मुद्दतों जुदा रहे न साथ सुबह शाम हो, न रिश्ते वफा पे जिद न ये कि इज़्ने आम हो। न ऐसी खुश लिबासियाँ की सादगी गिला करे, न इतनी बेताल्लुकी की आईना हया करे। न इख्तिलात में वो रम की बदमज़ा हो ख्वाहिशें, न इस कदर सुपुर्दगी की जच करे नवाजिशें। न आशिकी जुनून की जिंदगी अजाब हो, न इस कदर कठोरपन की दोस्ती खराब हो। कभी तो बात भी खफी कभी सुकूत भी सुखन, कभी तो किश्ते जाफरां कभी उदासियों का बन। सुना है एक उम्र है मुआमलात दिल की भी, विसाल जां फजा तो क्या फिराक जां गुसिल की भी। सो एक रोज़ क्या हुआ वफा पे बहस छिड़ गई, मैं इश्क को अमर कहूँ वो मेरी जिद से चिढ़ गई। मैं इश्क का असीर था वो इश्क को कफस कहे, कि उम्र भर के साथ को वो बदतरज हवस कहे। शजर हजर नहीं कि हम हमेशा पाबगिल रहें, न ढोर हैं कि रस्सियाँ गले में मुस्तकिल रहें। मुहब्बतों की वो सतें हमारे दस्तो पा में हैं, बस एक दर से निस्बतें सगाने बा वफा में हैं। मैं कोई पेंटिंग नहीं कि एक फ्रेम में रहूं, वही जो मन का मीत हो उसी के प्रेम में रहूं। तुम्हारी सोच जो भी हो मैं उस मिजाज की नहीं, मुझे वफा से बैर है ये बात आज की नहीं। न उसको मुझ पे मान था न मुझको उस पे जाम है, जो अहद ही कोई ना हो तो क्या गमे शिकस्तगी। सो अपना अपना रास्ता हंसी खुशी बदल दिया, और वो अपनी राह चल पड़ी मैं अपनी राह चल दिया। भली सी एक शक्ल थी भली सी उसकी दोस्ती, अब उसकी याद रात दिन नहीं मगर कभी कभी।